In the session of video, we will solve a problem of exercise 1.3. So let us learn together. The first question is, U is the universal set having 1 to 8 elements and set A having 4 elements 1, 2, 3, 4. Set B having 3 elements 3, 4 and 6 and set C having 5, 6, 7 elements. First we have to verify A union B, A union B union C, which is equal to A union B union C. So first we solve left hand side, and first we have to solve A union B union C. Now we find out A union C, B union C. Write down the element of set B, which are 3, 4, 6 union. Elements of set C, 5, 6, 7, 8. Write down, combine the elements of set B and C, 3, 4, 5. Write down 6 only one time and 7, 8. Now A union B union C, write down the elements of set A, 1, 2, 3, 4 union 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, write down 3, 4 in single time. 5, 6, 7, 8. Next, right hand side. First we solve A union B. Element of set A, 1, 2, 3, 4, union B. Element of set B, 3, 4, 6. 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4 and 6. Now we find out A union B union C, means 1, 2, 3, 4, 6 union C. C have 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8, which is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Means left hand side is equal to right hand side. So, we can say that A union of B union C is equal to A union B of union C. So next part is A intersection B intersection C is equal to A intersection B and intersection C. So left hand side, first we solve B intersection C. B intersection C, write down the elements of B, 3, 4, 6, use sign of intersection, C, 5, 6, 7, 8. Write down only the common elements of B and C, and the element is only 6, only one element. Next, A intersection B intersection C, write down the element of set A, 1, 2, 3, 4, intersection of B intersection C, which have only one element, 6. So, आपके पास
in element of set A and element of set B intersection C, there is no element common. So we can write down here phi. So right hand side, first we find out A intersection B. A is 1, 2, 3, 4, intersection B, 3, 4 and 6. Which elements are common? 3, 4. 3 and 4. Two elements are common. Now we find out A intersection B and intersection of C means 3, 4 intersection element of set C, 5, 6, 7, 8. So there is no common element in A intersection B and set C. So this we get it 5. So left hand side is 5 and also right hand side is 5. So we can say that left hand side is equal to right hand side. A intersection B intersection C is equal to A intersection B intersection C. Now we discuss part 3. Third part is A intersection B, its complement is equal to A complement union of B complement. First we solve left hand side, and left hand side is A intersection B, its complement. So first we find out A intersection B, which is equal to 1, 2, 3, 4 intersection 3, 4, 6, which is equal to 3, 4. There are two elements common between set A and B. So we get 3 and 4. Now we find out A intersection B, its complement. A intersection B is a complement. Means set of all elements of universal set which are not in A intersection B. यहाँ पे आपका मीनिंग है, आप यूनिवर्सल सेट को चेक करो और वहां पे जो A इंटरसेक्शन B में एलिमेंट कॉमन है, यानी कि आपके पास यहाँ पे 3-4 एलिमेंट है A इंटरसेक्शन B में, इनको छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट्स आपके पास किसमें आ जाएंगे? A इंटरसेक्शन B में. तो ऑल एलिमेंट्स ऑफ यूनिवर्सल सेट विच आर नॉट इन A इंटरसेक्शन B, द एलिमेंट्स आर 1, 2, 5, 6, 7, 8. Now we find out complement of set A. Complement of set A will be all elements of universal set which are not in A. A have 1, 2, 3, 4, these 4 elements. Now A complement have 5, 6, 7, 8, 4 elements. Same as it is, set a complement of set B, and set B have 3 elements, 3, 4, 6. Now leave the elements 3, 4, 6. Write down all elements of universal set which are not in B, which are, the elements are 1, 2, 3, 4 we have to leave. Next is 5, 7, 8. 7 and 8. Now A complement, here we are solving right hand side. A complement union of B complement means 5, 6, 7, 8 union of 1, 2, 5, 7, 8. We get union means we have to combine all elements. 1, 2, write down 5 one time. Next is 6,
7, 8. This is our left hand side. 1, 2, 5, 6, 7, 8. And this is our right hand side. So left hand side is equal to right hand side. So we have verified that A intersection B, its complement is equal to complement of A union complement of B. Now the next part is, last part, A union B, its complement is equal to A complement intersection B complement. A union B, first left hand side we solve. A union B means combine all elements of set A and B. 1, 2, 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4 and 6. Find out complement of A union B means all elements of set U which are not in A union B. 1, 2, 3, 4 means 1, 2, 3, 4 and 6. 6. So elements are 5, 7, 8. 5, 7, 8. So the right hand side complement of set A is leave elements 1, 2, 3, 4. The set is 5, 6, 7, 8. Complement of set B. Set B is 1, 2, 3, 4. यहाँ पे है आपके पास, तो next आपके पास element क्या होगा? 5, 6 element भी B में है, तो next क्या बनेगा आपके पास? 7 and 8. A complement union, sorry, A complement intersection B complement. A complement intersection B complement means 5, 6, 7, 8 intersection of 1, 2, 5, 7, 8. So common elements are 5, 6, 7, 8. So the common elements are 5, 7, 8. 5, 7 and 8. So left hand side is 5, 7, 8 and right hand side is also 5, 7, 8. So left hand side is equal to right hand side. So we have verified that A union B, its complement is equal to complement of A intersection complement of B. और यहाँ पे आपके पास जो ये दोनों properties हैं, A intersection B, its complement is equal to complement of set A union complement of set B. और second property आपकी A union B complement is equal to complement of A intersection complement of B. इन दोनों properties को हम बोलेंगे De Morgan law. क्या बोलेंगे हम? डी मॉर्गन्स लॉ. ठीक है, यहाँ पे आपके पास कॉम्प्लीमेंट की दो प्रॉपर्टी हैं और ये दोनों प्रॉपर्टी आप नोट कर लीजिए, क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है. और इन दोनों प्रॉपर्टीज को हम किस नाम से जानेंगे? डी मॉर्गन लॉ. सो द नेक्स्ट प्रॉब्लम इज सेट ऑफ यूनिवर्सल इज द सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स इन ए प्लेन. आपके पास यूनिवर्सल सेट में कौन से एलिमेंट्स हैं? सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स, कि आपके पास जितनी भी ट्रायंगल्स होती हैं, चाहे वो ट्रायंगल आपके पास इक्विलेटरल ट्रायंगल हो, स्केलन ट्रायंगल हो, आइसोसेलस ट्रायंगल हो, मतलब सेट यूनिवर्सल सेट के अंदर आपके पास क्या है? ऑल ट्रायंगल्स इन ए प्लेन. और आपके पास और क्या है? सेट ए, सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स with at least one angle different from 60 degree.
सेट ए क्या है इसको ध्यान से समझना हमने, सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स की ए सेट में आपके पास सारी वो ट्रायंगल्स होंगे विद एटलीस्ट जिसका कम से कम एक एंगल, एटलीस्ट मीन्स कम से कम एक एंगल क्या होगा डिफरेंट फ्रॉम 60 की, जिसका कम से कम एक एंगल 60 डिग्री ना हो, अंडरस्टैंड, जिसका एक एंगल 60 डिग्री ना हो, एटलीस्ट कम से कम एक एंगल 60 डिग्री ना हो, अंडरस्टैंड, इसका मतलब आपके पास एक एंगल 60 डिग्री भी नहीं हो सकता, हो सकता दोनों एंगल 60 डिग्री ना हो और हो सकता है तीनों ही एंगल 60 डिग्री ना हो, अंडरस्टैंड, ये आपके पास सेट ए, वी हैव टू फाइंड आउट ए कॉम्प्लीमेंट, ए कॉम्प्लीमेंट मीन्स यूनिवर्सल सेट के अंदर आपके पास ऑल टाइप्स की ट्रायंगल है और ए कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करना है और ए क्या है आपके पास ऑल ट्रायंगल्स विद एटलीस्ट वन एंगल डिफरेंट फ्रॉम 60 डिग्री, मीन्स ए में क्या है कि ए कम से कम एक एंगल क्या हो डिफरेंट हो 60 डिग्री से, तो हम ए कॉम्प्लीमेंट में क्या लेंगे सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स हैविंग ऑल एंगल्स ऑफ 60 डिग्री, ए में क्या है डिफरेंट फ्रॉम 60 डिग्री कि कम से कम एक एंगल क्या हो आपके पास 60 डिग्री से डिफरेंट हो, तो ए कॉम्प्लीमेंट में क्या है आपके पास कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स हैविंग ऑल एंगल्स 60 डिग्री कि जिसके सारे के सारे एंगल क्या हो 60 डिग्री और सारे एंगल 60 डिग्री है, तो क्या एक ट्रायंगल हैविंग ऑल थ्री एंगल्स ऑफ 60 डिग्री इज सेड टू बी सेट ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, सेट ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, ये हो जाएगा आपके पास ए कॉम्प्लीमेंट और ए कॉम्प्लीमेंट में क्या आएगा सेट ऑफ ऑल इक्विलेटरल ट्रायंगल्स, ऑल इक्विलेटरल आ जाएगा आपके पास ट्रायंगल्स आ जाएंगे इसमें ए कॉम्प्लीमेंट में, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज यूनिवर्सल सेट हैविंग एलिमेंट्स 1 to 10, नेक्स्ट सेट ए हैविंग 1, 3, 4 एलिमेंट, सेट बी 5, 6 एलिमेंट, देन वी हैव टू शो ए माइनस बी इज इक्वल टू ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट विच इज इक्वल टू बी कॉम्प्लीमेंट माइनस ए कॉम्प्लीमेंट, फर्स्ट वी फाइंड आउट ए माइनस बी, ए माइनस बी मीन्स राइट डाउन द एलिमेंट ऑफ ए 1, 3, 4 विद नेगेटिव साइन एंड बी 5 and 6, सो ऑल एलिमेंट ऑफ सेट ए विच आर नॉट इन बी, देन अगेन द एलिमेंट आर 1, 3, 4, यहाँ पे आपके ए के वो एलिमेंट राइट डाउन करने हैं जो बी में ना हो या बी से जिसकी मैचिंग ना होती हो, तो यहाँ पे सारे के सारे एलिमेंट क्या है डिफरेंट है, तो सेम एज इट इज क्या जाएगा आपके पास सेट ए, नेक्स्ट इज फर्स्ट सेकंड है आपके पास ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, सो फर्स्ट वी फाइंड आउट ए सॉरी बी कॉम्प्लीमेंट, बी कॉम्प्लीमेंट मीन्स ऑल द एलिमेंट्स ऑफ यूनिवर्सल सेट विच आर नॉट बिलोंग्स टू सेट बी, मीन्स 5, 6 को छोड़ के यूनिवर्सल सेट के सारे एलिमेंट किसमें आ जाएंगे आपके पास बी कॉम्प्लीमेंट में, जो बी में है उनको छोड़ दो और बाकी सारे यूनिवर्सल सेट से एलिमेंट्स उठा लेंगे, वो बनेंगे आपके पास 1, 2, 3, 4, 5, 6 को यहाँ पे आपको छोड़ना है, तो नेक्स्ट कितना देगा आपके पास 7, 8, 9, 10, नाउ ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, ए में एलिमेंट्स आपके पास कितने हैं 1, 3, 4 और यहाँ पे है 1, 3, 4, तो कॉमन एलिमेंट्स आपके पास क्या बना 1, 3 and 4, सो द नेक्स्ट पार्ट इज बी कॉम्प्लीमेंट माइनस ए कॉम्प्लीमेंट, बी कॉम्प्लीमेंट डिफरेंस ए कॉम्प्लीमेंट एंड द ए कॉम्प्लीमेंट इज सो कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए
all element of universal set which are not in A means 1, 3, 4. 1 को यहां से हम छोड़ देंगे, 3 को छोड़ेंगे और 4 को, सबके पास A कॉम्प्लीमेंट में एलिमेंट आएंगे 2, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Now we find out A B complement, negative A complement means difference A complement. B complement में आपके पास elements हैं 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Difference of A complement and A complement having element 2, 5, 6, 7, 8 and 9. So we have to write down the element of B complement which are not in A complement. तो यहाँ पे आपके पास common elements क्या है? यहाँ पे आपके पास 2 common है, 5 भी नहीं है यहाँ पे, फिर 6 इसमें भी नहीं है, 7 है, यहाँ से हम 7 को छोड़ेंगे, 2, 8 and 9. So we write down 1, 9 and 10. So यहाँ पे क्या है, आपके पास एक element और है 10. We write down 1, 3 and 4. और 10 की यहाँ से 10 से मैचिंग हो रही है, आपके पास एलिमेंट क्या है 1, 3, 4. सो यहाँ पे आपके पास फर्स्ट में क्या आया 1, 3, 4. अगेन इन सेकेंड वी गेट 1, 3, 4 एलिमेंट एंड अगेन इन थर्ड कंडीशन वी गेट 1, 3, 4. सो वी कैन से दैट A माइनस B इज इक्वल टू A इंटरसेक्शन B कॉम्प्लीमेंट विच इज इक्वल टू B कॉम्प्लीमेंट माइनस A कॉम्प्लीमेंट. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज universal set x such that x belongs to natural number means इसमें आपके पास सारे x क्या आएंगे positive आएंगे और x is less than equal to का साइन है यहाँ पे 30 means यहाँ पे आपकी natural number है तो starting वहां से होगी 1 से start हो जाएगा 1, 2, 3 and up to 30 और 30 आपको यहाँ पे include करना है क्योंकि साइन क्या है लेस देन एंड इक्वल टू 30. तो 30 और 30 से लेस वाले सारे एलिमेंट्स आ जाएंगे 1, 2, 30 आपके पास क्या बन जाएगा यूनिवर्सल सेट. नेक्स्ट है सेट ए एक्स सच दैट एक्स इज प्राइम लेस देन 5 कि एक्स क्या है सेट ऑफ प्राइम नंबर विच आर लेस देन 5. तो सेट ए विल बी फर्स्ट प्राइम नंबर इज 2, 3 और नेक्स्ट 5 है तो 5 को हम यहाँ पे इंक्लूड नहीं करेंगे क्यों क्योंकि हेयर इज गिवन लेस देन इक्वल टू का साइन नहीं है. अगर यहाँ पे इक्वल टू होता तो हम 5 को इंक्लूड कर दे, अदरवाइज अब हम 5 को इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे. आपके पास 2 ही एलिमेंट्स आएंगे 2 and 3. सेट बी एक्स इज परफेक्ट स्क्वायर लेस देन इक्वल टू 10 कि आपके पास सेट बी में वो एलिमेंट्स आएंगे जिनका एक्स इज परफेक्ट स्क्वायर कि क्या है परफेक्ट स्क्वायर हो. ठीक है क्या हो परफेक्ट स्क्वायर और लेस देन क्या बने 10 कि वो 10 से लेस बने. सो सेट बी एक्स इज परफेक्ट स्क्वायर कि परफेक्ट स्क्वायर होगा आपके पास एक्स और लेस देन बनेगा 10. तो परफेक्ट स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर कितना बनेगा 4, 3 का स्क्वायर बनेगा 9 और 4 का स्क्वायर बन जाएगा 16 और 16 है इज ग्रेटर देन 10. So we write down only 3 element 1, 4 and 9. Next set C. X is perfect cube. Perfect cube means 1. Cube of 1 is 1. Cube of 2 is 8. Cube of 3 is 27 and less than 30. Cube of 4 hoga, wo aapke paas kitna banega? 64. But 64 is greater than 30. So we write down only 3 elements 1, 8 and 27. So the first part is we have to find out
A union B, its complement, or we have to show that which is equal to A complement intersection B complement. ये आपके पास कौन सा लॉ बताया था मैंने पीछे, डी मॉर्गन लॉ. कौन सा है ये, कौन सी लॉ के अंदर में प्रॉपर्टी है, डी मॉर्गन लॉ. अब फर्स्ट हम लेफ्ट हैंड साइड सोल्व करेंगे एंड लेफ्ट हैंड साइड इज ए यूनियन बी मीन्स 1, 2, 3, 4, 9. राइट डाउन, कंबाइन ऑल एलिमेंट्स ऑफ सेट ए एंड बी, 1, 2, 3, 4 and 9. Now we find out A union B its complement, means set of all elements of universal set which are not in A union B. कि A union B के इन elements को छोड़ के बाकी universal set से सारे elements उठाएंगे हम. यहाँ पे 1 है, 2 भी है, यहाँ पे 3, 4. स्टार्ट होकर ही हम 5, 6, 7, 8, 9 को इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे, 10, 11, 12 एंड सो ऑन अप टू 13. नाउ द राइट हैंड साइड इज कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए इज 2, 3. यूनिवर्सल सेट से टू एलिमेंट छोड़ो, 2, 3 एंड राइट डाउन, वी हैव टू राइट डाउन अदर एलिमेंट. 1, 2, 3 को हमने छोड़ा है, 4, 5, 6, 7, 8 अप टू 13 एंड कॉम्प्लीमेंट ऑफ बी विच इज इक्वल टू, आपको कौन से एलिमेंट छोड़ने हैं, 1, 4, 9. 1, 4, 9 एलिमेंट्स को इंक्लूड नहीं करना, तो यहां से कितना बनेगा, 2, 3, 4 को इंक्लूड नहीं करेंगे हम, 5, 6, 7, 8, 9 को भी इंक्लूड नहीं करेंगे, फिर आ जाएगा 10 और अप टू 13. नाउ यू हैव टू फाइंड आउट ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट. नाउ यू हैव टू फाइंड आउट द कॉमन एलिमेंट्स ऑफ ए कॉम्प्लीमेंट एंड बी कॉम्प्लीमेंट एंड द कॉमन एलिमेंट्स आर वन यहाँ पे नहीं है, टू भी नहीं है, फोर भी मैच नहीं है, यहां से स्टार्ट होएगा 5, 6 और यहां से हमें 9 को इंक्लूड नहीं करना, 5, 6, 7, 8 क्योंकि इसमें 9 नहीं है, तो नेक्स्ट बनेगा हमारे पास 10 एंड 10 और यू कैन राइट डाउन और एलिमेंट्स 10, 11, 12, 13 up to 30. ये आ जाएगा आपके पास ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट. यहाँ पे आपकी लेफ्ट हैंड साइड ये है और राइट हैंड साइड ये है, लेफ्ट हैंड साइड विल बी इक्वल टू राइट हैंड साइड. सो हैंस प्रूव अवर पार्ट फर्स्ट एंड विच इज ए यूनियन बी इट्स कॉम्प्लीमेंट विच इज इक्वल टू कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन कॉम्प्लीमेंट ऑफ बी. सो द सेकेंड पार्ट इज कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए difference complement of B and we have to prove which is equal to B minus A. तो यहाँ पे हमने A complement find out कर रखा है. A complement है आपके पास, A complement difference B complement which is equal to 1, 4, 5, 6, 7, 8 up to 10. difference करेंगे हम यहाँ से, B complement is 2, 3, 5. राइट डाउन हेयर बी कॉम्प्लीमेंट 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10 एंड सो ऑन. ए कॉम्प्लीमेंट नेगेटिव टाइम ऑफ सॉरी डिफरेंस ऑफ बी कॉम्प्लीमेंट विच इज इक्वल टू down the elements of A complement which are not in B complement. जो यहाँ पे common elements नहीं है वो आपके पास, one इसमें match नहीं हो रहा, one है,
फिर टू, फोर भी मैच नहीं हो रहा है यहां से, फोर फाइव सिक्स सेवन एट, फाइव सिक्स सेवन एट मैच हो रहे हैं यहां से, तो यहां पे आपके पास एक एलिमेंट क्या होगा, नाइन, यहां पे नाइन है और यहां पे नाइन इंक्लूड नहीं है, तो क्या बनेगा आपके पास, वन फोर एंड नाइन। इससे आगे सारे एलिमेंट इसमें भी इंक्लूड है और आपके पास इसमें भी इंक्लूड है, यहाँ पे डिफरेंट एलिमेंट क्या है, वन फोर एंड नाइन। नेक्स्ट ऑन राइट हैंड साइड ये आपकी क्या है, सॉरी यहां से है आपकी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड होगी आपकी बी माइनस ए। बी माइनस ए मीन्स एलिमेंट ऑफ बी वन फोर नाइन, डिफरेंस ऑफ एलिमेंट ऑफ ए टू थ्री, एलिमेंट ऑफ सेट बी विच आर नॉट इन ए, जो ए से मैच नहीं हो रहे वो एलिमेंट्स आएंगे और क्या होंगे हमारे पास, वन फोर एंड नाइन। सो लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड, सो वी कैन से दैट ए कॉम्प्लीमेंट माइनस बी कॉम्प्लीमेंट विच इज इक्वल टू बी माइनस ए। सो स्टूडेंट्स, आपने इसमें इस वीडियो में आपने एक्सरसाइज 1.3 सॉल्व की है। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे एक्सरसाइज 1.4। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।